ओके मॉम बाय I'm really close to them and they're also very warm people, everybody I know from Radisson Group. And I know ki kitni hard work lagi hogi to, you know, have a restaurant which is different, which has not only Asian food but the entire experience of it. So I'm really excited to be here. Chef, what are you going to, you know, make something special for Anushka? Yeah, today we have 23 course menu for you, Anushka. 23. I know you like eating and yeah, I've seen your lot of videos. So I'm excited. Yay, I'm excited too. So Goma, we call it an Asian experience. So it's not just the food, it's the entire experience. The music, the food. And like I keep saying, we've got a chef, a master chef, who's going to create an experience. So it's 23 steps to cuisine, and it will be taking you to an entire palette. Anushka, we know that now you have done two Europe tours, right? Yeah. So what different cuisines you have tried over there? I've tried different kinds of food. I only thought that there's only two kinds of spaghetti, but I was wrong. But there's so many kinds of spaghetti that you can eat. There's so many kinds of pizzas that you can eat. I only thought, okay, going to Europe, I'll just have like spaghetti, pizza, this, that. But there's so many kinds of food. And for the past 15 days, I've been just eating delicious food and also working out so that it balances out. Yeah, or else it's just food going in, just lazing around. But I was walking 20,000 steps there because it's a thing there. Walk around, yeah. Yeah. You walk around everywhere, so it was great having food and walking. It just balances out. And there is a surprise for all the fans that you are doing a Korean film. Yes. So how much excited are you, and what new and special is coming for all your fans? 40 million fans. I'm very excited because also I have to say that I'm really grateful to all the media all over India and all the fans because they have been giving me so much love and support when they got to know about this news. And unfortunately, there was a flood and the COVID cases have a rise in Korea, and unfortunately because of that the plans have been delayed a little bit, but everything is in line and everything is going according to our plans. And I have to tell you that I just received something about the project which I can't share, but I have to say it's very interesting and I'm so looking forward to representing India. It's a huge honor for me. So K-pop is coming to India, and now I-pop is going to yes India rocks. Thank you so much for all the love and support you guys give me. Thank you for all the birthday wishes. I've realized that my fans don't celebrate my birthday only on 4th August. It just goes on for the entire August month, which is lovely. Being a Leo, I love that. So thank you so much for that. And please, all the people who live in Mumbai, please try Goma. I am going to try it right now. And I'm so excited for the 23-step course. I'm so, so, so excited. So please do visit. Thank you. Thank you. Left or right? मैं तो ऊपर ही आने वाला हूँ. अरे मैडम जी, जो मिलता है टाइम पे बैल लो, है ना? और क्या? Ready? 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 Ready?
Well, Krishna, I've given you an interview on the Lamba one-on-one. But actually, I'm very, very excited to be here. And Neha has called me, I didn't manage it. Although it was my birthday Janmashtami. So I think so. I was very tired today not to get out. But more excited that my very good friend is here. Who doesn't do parties. But I brought him to drag him. I'm going, let's go. And then I'm looking forward for a good food, good ambience, and good atmosphere, and good night. I love sushi a lot, but मेरे को हिंदुस्तानी खाना बहुत पसंद है. हालांकि मैं बहुत poor eater हूँ, पर जैसे कि मैंने पहले बोला कि मेरे को table पे खाना सजा हुआ बहुत अच्छा लगता है. I like good table decor. I'm a very 10/10 person. Even like you know, I like to I eat less. I eat less food, but I want a lot of food on my table. मैं ट्रस्ट मी, मैं एक शेफ से मुकाबला है, एक आया था संजीव कपूर का, वो मैं जीत भी चुका हूँ. आई एम अ गुड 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 कुक. बट प्रॉब्लम क्या है कि मैं इतना अच्छा खाना बनाता हूँ कि मेरे को खाना बनाना अच्छा नहीं लगता है. आई एम अ गुड कुक, तो अगर कोई मेरे हाथ के ऊपर खाना खा लेता है तो उसको वो चाहता है कि मैं बार बार खिलाऊँ. तो मैं सबको बोलता हूँ मेरे को खाना बनाना आता नहीं है. तो जब मैं बिग बॉस में था तो मी इस टाइम राजू भैया की तबीयत ठीक नहीं है, भगवान उनको जल्दी से ठीक कर दे. तो राजू भैया मैं और जब लोग बात करते थे तो कहते थे रोज जब हम लोग तीन लोग बचेंगे तुम खाना बना लोगे ना. तो मैंने कहा भैया मेरे को अभी सबके सामने बोलो मैं खाना बहुत अच्छा बनाता हूँ. बट इट्स जस्ट लाइक आई डोंट लाइक कुकिंग. मेरे को ये आटा गूंदना वूंदना अच्छा नहीं लगता है. बट आई एम अ गुड कुक. मैंने तो हमेशा दिल से सपोर्ट किया है और दिल के सपोर्ट से ही आज मैं इस मुकाम पे खड़ा हुआ हूँ आपके सामने. किसका मैंने सपोर्ट नहीं किया है? निशा को क्या मैंने सपोर्ट नहीं किया? कौन कहता है मैंने सपोर्ट नहीं करते? आप जरा गूगल में देख लीजिए मैंने कितना सपोर्ट किया है उनको. क्योंकि मेरे को अभी जो चीज़ें हैं ये देखिए ये हमारे परिवार का मामला है. मेरे को उसके कंसिकल ही बात करनी है. और इस टाइम हम कोमा के इसमें आए हैं तो आई थिंक हम इसकी बात करें. और जो मेरे को बोलना था वो मैंने ऑलरेडी एक इंटरव्यू में बोल दिया है. अब उस बात को आप सुर्खियाँ बताएं, उस बात को आप यूट्यूब में डालें कि ऐसा हुआ, ये टूट गया रिश्ता, ये सब हेडलाइन में, इट्स नॉट राइट. यू नो, देखिए आपका भी परिवार है, हम सबका परिवार है. उस चीज़ को बार बार उधेरना, इस चीज़ को ऑलरेडी इतनी बातें हो गई तो हमको नहीं बात करना चाहिए. आप एक अच्छे मौके में आए, हम इसके बारे में ज़्यादा बात करें तो ज़्यादा सही रहेगा. आई डोंट थिंक सो. आई थिंक आई एम डन. Thank you. We keep on watching you on films, doing you know the child roles of every actors. So how much excited are you for the Goma launch? We are really excited. Yes. Because actually, you know, I'm a pan Asian lover. I used to stay in China, so I have a lot of experience of sushis and different types of dishes. So I'm really excited to explore and taste. So yeah. And I'm glad she is here because she has more idea in these type of food. So, help her. Yeah, she's gonna help me, and I'm really excited. Sorry to disturb you. Your whole gang is also here. So can I make? Yeah. Please join. Please join. Please, birthday girl is here. Deshna, happy birthday. Thank you. Thank you so much. Happy birthday, Deshna. Thank you so much. Thank you. Happy birthday. Thank you. So, Deshna, you're coming from the set? Yeah, directly from there. So, yeah, the whole child gang is there. So, how much excited you all are for the Goma launch? Super excited. I shared my opinion. Yeah, I'll share that. It's something new which you all can definitely try. Yeah. So, yes. All the best. We want to go now. We want to eat. We'll try it out. Varun, you have also received the national award for your Tulsi Das Junior role. So, how was it like? And how much your friends supported you?
He's a superstar. Support. Everyone has supported a lot, and we celebrated. If there's friend support, then everything can happen. Everything is possible. Yeah. Everything is possible. Everything so is he's possible. Thankful to us, in short. Yeah. Basically, you welcome Maru. Basically, nothing is impossible. So try your best. Yeah. Okay. Yes, yes, yes. Sab gao, sab gao. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Krishna. Happy birthday to you. I just finished eating. It's so good. I think it's the best food I've had in a very long time. Pan Asian cuisine is my favorite, and it hit every expectation. It hit every good spot. So I was really happy. The food is really nice. I tried the dim sums, the sushi, the chicken. Everything is just amazing. It's so good. I really like it. मैं बहुत बड़ी foodie हूँ, which is why I have always been. It's always been a very difficult journey to lose weight क्योंकि मुझे बहुत मैं I think सब पंजाबियों की problem है. सबको खाना बड़ा पसंद है, तो मेरी family भी यही है कि मैं बहुत बहुत खाने की बड़ी शौकीन हूँ. मुझे एशियन कुजीन बहुत पसंद है, पर मुझे पंजाबी खाना भी बड़ा पसंद है. मुझे पानी पूरी बड़ी पसंद है, छोले भटूरे बहुत पसंद है, बट मोस्टली एशियन. नहीं, मैं आई डोंट थिंक मेरी एबिलिटी है कि कोई रियलिटी शो फ़िलहाल करने की. तो अभी तो आप नहीं देखेंगे मुझे रियलिटी शोज़ में, बट इन फ्यूचर लेट्स सी. I just finished a show for Amazon Mini TV with Shilpa Shukla. It's a very different genre. It's also a very different character that I've played. तो वो आएगा, और जो shows मैंने already किए हैं जैसे Hostel Days और Girls Hostel, उनका season 3 आने वाला है respectively. तो वो है. Please, I think everybody should come to Goma and try the food out. It's brilliant. If you are like a Asian cuisine fan, you should definitely try this out. Thank you. Fantastic. I'm sharing my name with Samit. How are you? Yeah, two chefs to assist you today. Oh, fantastic. Thank you so much. Rolling? Come close. Rolling? Raju sir, how much excited are you for the Goma launch? Dekho, I am very happy for the Goma launch because I want to go to food coma today. मुझे बहुत खाना खाना है यहाँ, मुझे एशियन बहुत पसंद है, तो मैं रियली एक्साइटेड कि गोमा खुला है. एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड एक्साइटेड टू ट्राई द फूड इज़ नाउ. इट्स नॉट ओनली द फूड, वी आर ट्राइंग टू क्रिएट अ होल एक्सपीरियंस, एंड इट्स अ जर्नी फ्रॉम नॉर्थ ऑफ एशिया टू द साउथ ऑफ एशिया. सो फ्रॉम जापान टू कोरिया टू मलेशिया, चाइना, ईट एवरीथिंग. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू सर्विस. Yeah, that's what the chef said. It's not journey complete, journey of the food. And for today we have prepared 23 course of menu, so I think you would be excited for it, and you will go well. I'm happy. जितना खाना खिलाओ करा मुझे, मुझे कुछ खुशी इस बात पे. Sir, people are loving you a lot in खतरों के खिलाड़ी, so what you want to tell to the audience? So you are totally entertainment. Oh, I want to thank you so much to all the fans and to the public, because देखो वो लोग नहीं है तो हम लोग नहीं हैं, और वो लोग पसंद करते हैं तो लोग हम आगे बढ़ते हैं लाइफ में. सो थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू फॉर लविंग मी दिस शो. आई थिंक कॉमेडी फैक्टर तो हर शो में होना चाहिए, बट आई एम सो हैप्पी कि मैंने ये जो कॉमेडी फैक्टर दिया है शो पे, वो सबको बहुत पसंद आया. राजीव, सारे सेलिब्रिटी के साथ में आप अपना रील्स बनाते हैं,
जिसके साथ बहुत सारे यार सब इनफैक्ट मैं इतना काम करके आई नो द मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्री तो बहुत लोग मेरे दोस्त हैं यहाँ आई थिंक सलमान खान के साथ और हाँ सलमान खान के साथ देखो प्राइम मिनिस्टर साहब से मेरा बहुत पहला नमस्कार बिकॉज आई थिंक इज वन वेरी गुड प्राइम मिनिस्टर बट ऑब्वियसली मेरे को तो डिफरेंट फोटो तो खींचूंगा उसके साथ रील का चांस तो बिल्कुल नहीं है आई थिंक फोटो जरूर खींचूंगा तो प्राइम मिनिस्टर है इसे देना राजीव को भैया इज्जत होना चाहिए ये हमारा प्राइम मिनिस्टर है इज्जत देना चाहिए उसको आई थिंक एक लेवल रिस्पेक्ट का है तो आई थिंक यू नो देयर इज अ रिस्पेक्ट लेवल यू कांट क्रॉस विद सर्टेन इंडिविजुअल्स आई थिंक ही इज अ प्राइम मिनिस्टर यू हैव टू बी इन दैट लिस्ट थैंक यू सर ठीक है ओके थैंक यू लुक इन फॉरवर्ड टू सर्व यू थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच मैं आपको मेरे शेफ लोगों से मिला हूँ ये हमारे शेफ सादिक खान है ताज वस्तावी में 28 साल थे ये ताज में और ये हमारे शेफ नावेद हैं ये अपने कॉर्पोरेट शेफ हैं Rolling? Sir, please come. Hi. Just two questions. Yes. Rolling? Sir, welcome to Goma Launch. Thank you. Thank you. Thank you very much. So how much excited are you? This is Radisson. This is like second home to us because we've stayed for very very long time. This is during pandemic. We were shooting and we stayed over for 3 months and one for 2 months. So it's like second home to us. Ismail Saab and Mr. Iftikhar Saab, they are so nice, fantastic human being. And so we are honored to be invited to opening of this Asian restaurant Goma. And they are the chef, the best chef here. We met just Hopefully now. Our blessings are always there with us. Our blessings to Ismail Saab, our blessings to all of you, Iftikhar Saab. Thank you, sir. Thank you. And we liked it very much. We liked this. Chef Sadiq, what preparations have you done for the launch? It's not only the food. We are trying to create a whole experience. Experience. From all part of the Pan Asia, sir. Yes. Chef Naved, any USB pointers of Goma, sir? आज के ओपनिंग के लिए सबको हमारे तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं बहुत बहुत मुबारक हो बेस्ट विशेज और हम लोग वी आर वेरी एक्साइटेड टू सी द रेस्टोरेंट यस Thank you. Thank you for coming. Yes, no. Our pleasure. Our pleasure. That's why I said thank you. It's second home to us. Thank you so much. Thank you. Okay, okay. Iftikhar Saab. Thank you.
गोमा जो पैन एशियन क्यूजीन रेस्टोरेंट है उसके लॉन्च पर आकर कितनी एक्साइटमेंट है? मैं तो ज़्यादा ही एक्साइटेड हूँ क्योंकि जहाँ खाने की बात चलती है वहाँ मेरे कान खड़े हो जाते हैं और ज़बान से ऐसी लार टपकने लगती है। तो जैसे मैंने सुना कि ये नया पैन एशियन रेस्टोरेंट खुल रहा है सो आई वॉन्टेड जस्ट टू गो एंड हैव ब्लास्ट, यू नो, वैसा है। मेरी सेहत से आप देख ही सकते हैं कि खाने की कोई भी बात हो मैं बहुत मन से ले लेती हूँ। सो या आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि फूड एक इंसान का यू नो नेसेसिटी होती है बट गुड फूड सोल की नेसेसिटी होती है। तो आई एम हियर फॉर माई सोल एंड आई एम गोना हैव अ ब्लास्ट। आई एम एक्साइटेड बिकॉज पैन एशियन है सो फूड इज वन थिंग विच कम्बाइंस ऑल द कल्चर द कॉमन थ्रेड अमंगस्ट पीपल इज द फूड सो पैन एशियन मतलब इट यूनाइट्स पीपल एंड there's common platform for people food and pan asian is like the food so I'm very excited about it yeah aur main ek ye bhi bolna chahungi ye bhi foodie hai lekin jab bhi main bahar jati thi to isko aise hota tha main kya khana khaungi lekin ye sun ke usne mujhe bola ma you go ma I will go to goma and have food and enjoy food to mujhe bolti go ma जी ले तेरी जिंदगी मेरे लिए गोमा है। थैंक यू सो मच फॉर लविंग माई फिल्म थैंक यू सो मच फॉर अंडरस्टैंडिंग द मैसेज बिहाइंड द फिल्म एंड जस्ट बींग एन ऑसम ऑडियंस प्लीज कीप लविंग मी लाइक यू डू एंड कीप यू नो लर्निंग फ्रॉम ऑल द मैसेजेस लव यू गाइज। और मैं एक ये कहना चाहूँगा कि मेरे दोस्त मुस्कुराते बहुत है कुछ भी कहो तो इतराते बहुत है मेरे दिल करता उन्हें गोमा में खाना खाने लेके आऊँ तो कम वक्त खाते बहुत है। थैंक यू ऑल थैंक यू थैंक यू पहली बात तो मेरी लाइक जो पर्सनली रिलेशनशिप भी है विद रेडिसन इज़ वेरी स्पेशल फॉर मी एंड ऑफ कोर्स दे आर कमिंग अप विद लाइक टू रेस्टोरेंट्स राइट लाइक वन इज़ गोमा एंड वन इज़ मुसाफिर या सो यस आई एम वेरी मच एक्साइटेड एंड आई एम श्योर कि हमेशा ही इनका खाना बहुत अच्छा लगा है इट्स नॉट द फर्स्ट टाइम दैट आई एम हियर आई एम श्योर कि आगे ये जो लॉन्च होने जा रहा है ये भी बहुत अच्छा होगा। वेरी ऑनेस्टली मुझे जो हमारे इंडियन कुजिन्स है मुझे बहुत अच्छा लगता है नो डर इज नॉट नथिंग दैट मैं किसी भी अलग कुजिन्स के अगेंस्ट या मुझे नहीं पसंद है बट ऑफकोर्स एशियन कुजिन्स में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो सबको अच्छी लगती है सो होपफुली येस वंस आई विल ट्राई वहाँ से मैं बता पाऊँगी कि मेरा सबसे फेवरेट यहाँ पर क्या है। देवलीना आप कुछ ही दिनों में
सॉरी आई डिडंट गेट यू गणपति. अच्छा ओ आई एम वेरी एक्साइटेड क्योंकि हम पिछले 2-3 साल से मतलब ऐसा नहीं है कि मेरे घर पे गणपति नहीं आए हैं बट डेफिनेटली हम वैसे नहीं मना पाए जैसे हर साल मनाते हैं. सो वेरी मच एक्साइटेड एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इस बार मेरी माँ मेरे साथ है. मतलब 3 साल के बाद मम्मी आई हैं यहाँ पे तो इस बार गणपति इसलिए और ज़्यादा स्पेशल है. हमारे साथ शेफ सादिक है जो हम शेफ नहीं कहते हमें उन्हें मैजिशियन कहते. तो हम देवलीना जी को कुछ मैजिक वाली फूड खिलाएंगे. ओह वाओ. जो उनको खा के इंडियन खाना से इज अमेजिंग. ऑफ कोर्स देयर इज सो मच वैरायटी बट एशियन एक्सपीरियंस जो हम देने वाले वो हम खाने के बाद हम पूछेंगे. मतलब मेरा ब्रेक और स्टेकेशन यहीं पे होने वाला है इसके बाद. आप क्या कहना चाहोगे इतना फूड के बारे में. मतलब इंडियन ऑलवेज लव फूड तो स्पैनिश जो फूड होगा वो कितना मतलब पसंद कर पाएंगे. मतलब किस तरह के डिशेज आप लोग रखे हैं वो अगर आप कुछ बता सकें. जैसे आपने कहा कि इंडिया में आफ्टर इंडियन फूड द फूड इज द मोस्ट इज द पैनिशियन फूड. इट्स नॉट ओनली द फूड यू नो एवरी फूड हैव अ स्टोरी बिहाइंड इट. सो इट्स गोइंग टू बी एन एक्सपीरियंस अ जर्नी. सो लुकिंग फॉरवर्ड टू सर्विस. यस सेम यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू यू नो टेस्ट इट. ऑनेस्टली आई डोंट नो इट्स फॉर्चुनेट और अनफॉर्चुनेट बट ड्यूरिंग दैट बिग बॉस टाइम मैं यहाँ पे हुई नहीं इस बार. सो यस आई एम डूइंग समथिंग एल्स बट जल्दी ही आप लोग को पता चल जाएगा. बट मैं बॉम्बे में नहीं हूँ उस वक्त. और कुछ नया देखने मिलने वाला है आप मेंशन नहीं कर रही हो नहीं बता. इसके अलावा कुछ और है. सी एक प्रोजेक्ट हम लोग एक टाइम में एक ही बार कर सकते हैं. उस एक टाइम पे एक प्रोजेक्ट जब करते हैं तो मल्टीपल प्रोजेक्ट्स नहीं हो सकता है. स्पेशली व्हेन यू प्ले अ लीड कैरेक्टर इट्स नॉट पॉसिबल कि आप एक शो कर रहे हो साथ ही में आप और एक शो कर रहे हो. सो येस राइट नाउ आई एम डूइंग वन प्रोजेक्ट. एक बार वो ख़त्म हो जाएगा एंड देन आई विल थिंक अबाउट अदर्स. थैंक यू ऑल द बेस्ट. फोन लगाने का एक नया कुछ डिवाइस आ गया है. विल टॉक अबाउट फूड. थैंक यू सो मच. क्या कहना चाहोगे आप नए रेस्टोरेंट के ओपनिंग में आए और पैन एशियन एक्सपीरियंस मिलने वाला है हमें. क्या कुछ कहना चाहोगे आप इसमें. यही कहना चाहेंगे कि बोथ ऑफ अस आर ह्यूज फूडी और इस शहर का ऐसा कोई रेस्टोरेंट नहीं है जहाँ पे हम लोग नहीं खाए हैं. और यहाँ पे इनॉग्रेशन है तो आना तो बनता ही है. एंड दिस इज़ वन ऑफ यू नो द रेस्टोरेंट विच इज़ नियरेस्ट टू आवर हाउस. और गोरेगांव में एक्चुअली देखा जाए तो इतने अच्छे रेस्टोरेंट्स हैं नहीं. एंड आई एम सो हैप्पी कि दिस हमारे घर के पास कुछ अच्छा खुला है. तो आई थिंक बहुत ज़रूरी है कि क्योंकि हम हर सैटरडे संडे तो मतलब हमारा बाहर का हो ही जाता है. एंड खासकर देवीना आजकल ऐसा होता है कि 12-1 बजे भी रात को
कल रात को 12-1 बजे उठा के भी इनको कहीं जाना था। यू आर हाँ ओके शर्मा गई शर्मा जाती है। नहीं मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरे सामने कोई बैठे रहने से ही चलेगा। और एक्चुअली अभी इतने सालों में साथ में रहते रहते ऐसा हुआ दैट इवन इफ़ वी आर ईटिंग आउट वी ट्राई टू ईट एज हेल्थी एज पॉसिबल। You have a journey of Asian food from Japanese to Chinese to Korean, and the Japanese food is the most healthiest in your world. Absolutely. Yeah, actually, it is Pan-Asian. Absolutely. So, I mean, he loves Korean food, and I'm a huge fan of Japanese food. I mean, it's a proper amalgamation of, and our friend has come who is a Chinese Italian. It's not only the food. Experience, absolutely. So we are like heading today to experience the experience. मांगती हूँ पर पूछिए कि मिलता है कि नहीं। मुझे बनाना तो खाना आता नहीं है लेकिन I told देवी ना कल रात को ही कि चलो कहीं चलते हैं, अब जबकि बहुत नींद आ रही थी। बढ़िया बहुत अच्छी है यार, इसके बाद खुद बोल के खुद ही चुप हो जाती है और सो जाती है। करके सो गई। चल थैंक यू बाय बाय। Hi Chef, I'm Aneri. अच्छा अनिल डायरेक्टली कमिंग फ्रॉम खतरों के खिलाड़ी, तो आज शेफ भी आपके साथ और गोमा में आप आज आई है अपना प्रेजेंस देने। हाउ मच एक्साइटेड आर यू फॉर गोमा? आई एम वेरी एक्साइटेड, आई जस्ट वांट टू नो व्हाट इज इन द मेन्यू टुनाइट। इट्स अ सरप्राइज। सरप्राइज, ओह माय गॉड। नो नो, इट्स नॉट सरप्राइज। सी वी आर हैविंग अ जर्नी, यू नो, फ्रॉम नॉर्थ ऑफ एशिया टू द साउथ ऑफ एशिया। ओह वाओ, दैट्स गिव यू टेस्टिंग पोर्शन, सो यू हैव टू गो टू द जर्नी। अच्छा है, मैं कुछ खाकर नहीं आई हूं, जमकर खाऊंगी। आप शेफ नावेद, व्हाट आर द यूएसपी ऑफ गोमा, कैन यू जस्ट एक्सप्लेन इट टू अनिल? गोमा हमारा पैनेशन रेस्टोरेंट है और इसके पीछे बहुत सारी सोच है। और हमने मतलब 1.5 साल पहले जर्नी स्टार्ट करी थी और बोरेवली से लेके अंधेरी तक वी नेवर हैड सच अ गुड पैनेशन रेस्टोरेंट। तो आप उसको इंटीग्रिटी मतलब आप उसको डिटेल में आप उसको जो इंटीरियर्स भी देखेंगे तो इट इज़ वेरी वेल डिजाइंड। सो एंड आवर मास्टर शेफ इज देयर शेफ सादिक, सो फूड विल बी ऑलवेज ऑसम। एंड वन मोर थिंग, अगर आप हमारा मेनू देखेंगे 50% ऑफ आवर मेनू इज वेजिटेरियन। वाओ, आई लव इट, आई एम अ वेजिटेरियन। थैंक यू शेफ। देन से फैंस। थैंक यू। से फैंस। स्किनी बट आई नो दैट यू आर अ वेरी बिग फूडी। या या, आई लव फूड एंड आई एम एक वर्ड है चटोरी, आई एम वेरी चटोरी। सो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड कि आज कौन सी नई चीज़ें खाने का मौका मिलेगा। इट्स अ सरप्राइज, ही टोल्ड मी इट्स अ सरप्राइज। आई थिंक नॉट एवरीबॉडी इज आस्किंग, आई थिंक विल अपना हम बोल देते हैं। टू स्टार्ट विद विल हैव अ टोफू कारपाचियो विद यूजेस सोए, देन वी हैव स्पिनच इन सेसमी सॉस, दैट्स कॉल्ड आवना गोमा, डायरेक्ट फ्रॉम द नेम ऑफ अ रेस्टोरेंट। अगेन गोमा इज अ सुपर फूड ऑफ जापान, बेसिकली इज कॉल्ड सेसमी सीड। इफ यू सी सेसमी ऑयल इज वन ऑफ द मोस्ट हेल्थीएस्ट ऑयल इन द वर्ल्ड। अगर आपने देखा होगा कि मेरी मम्मी ने ये मौका नहीं छोड़ा कि मैं वहाँ पर कुछ ट्राई करूँ। मेरी मम्मी ने मुझे बहुत सारा खाना भेजा था इंडिया से ताकि बच्ची को तकलीफ़ ना हो। तो जब मैं वापस आई तब मैं वो खाना अपने दोस्तों में बांट कर आई हूँ। तो ऐसा मैंने कोई नई चीज़ वहाँ पर ट्राई नहीं की, बिकॉज आई एम अ वेजिटेरियन एंड इट्स वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड समथिंग ऑफ योर टेस्ट बर्ड्स, राइट।
सो आई वॉज प्लेइंग वेरी सेफ. प्लस आपको स्टंट्स करने होते हैं तो यू हैव टू बी वेरी लाइट ऑन व्हाट यू आर ईटिंग. फर्स्टली आई वॉन्ट कंग्रेचुलेट यू गाइज. आई होप कि आपका जो ये हार्डवर्क है वो आज निखर कर बाहर आएगा एंड ऑल द बेस्ट. आई एम श्योर दैट दिस न्यू रेस्टोरेंट गोमा इज गोइंग टू बी डूइंग वंडर्स. और कोई आए ना आए, आई एम गोइंग टू बी अ रेगुलर कस्टमर हियर बिकॉज आई लव एशियन फूड. सो कंग्रेचुलेशंस. थैंक यू ऑलवेज. थैंक यू एंड थैंक यू फॉर ऑल द लव. बहुत सारा प्यार, बहुत सारे सारा अप्रिसिएशन दिया है आप लोगों ने मुझसे. और आशा करती हूँ कि ऐसे ही अपना प्यार हमेशा बरकरार रखें. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. थैंक यू. At Radisson, and I can't wait to try out everything that here at the chef's make. Chef, what is the special thing for you? Have you prepared for Diwali specially? Is there anything? Today we have a 23 course menu and definitely she'll like something out of it. Definitely. And it's a journey of food, basically from Korea, Japan and China. So lots of variety of food and yes, definitely you'll enjoy it. Monica, you are always very active in, you know, some of the other things. So you want to be always very much active. So what is your diet and right now? I'm not on any starvation diet, but choosing healthy alternatives like replacing your atta with nachi or jowar, and like I've recently gotten quinoa pasta and buckwheat pasta instead of maida, which is healthy plus it tastes good too. And as a child, of course, I get cravings for unhealthy stuff and junk food. So one day in a week is completely fine to take a cheat day. Any favorite Asian cuisine, Asian dish you like? Asian dish. Okay. So you are going to try something new today, right? Of course I am. In fact, trying new cuisines, you get to know about other countries and their cultures, which is really cool. Chef, any Goma ke bare mein aap sir kya kehna chahenge? How much you have, you know? I think everyone want to really try to the Asian food. I think it's all the healthy also, everything is there, and definitely you like it. Thank you so much. Thank you so much. Chefs on each side. मुझे बहुत अच्छा लगता है कि नई क्यूजीन्स ट्राई करना एंड एशियन पैन एशियन क्यूजीन इज रियली समथिंग विच मी एंड आकांक्षा बोथ ऑफ अस लाइक. और लकली आज शूट से थोड़ा सा जल्दी टाइम भी मिल गया क्योंकि बीवी का ऑर्डर था, मना नहीं कर पाया तो इसलिए एंड आई एम हियर. और बड़ा अच्छा लग रहा है एंड आई एम विशिंग ऑल द बेस्ट टू द शेफ हियर एंड आई एम वेरी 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 होपफुल कि बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है. एक मिनट, झूठ बोल रहा है? बस टेल देम कि पैन एशियन किसने इंट्रोड्यूस किया है.
मेरी बीवी ने सारा क्रेडिट मुझे जाता है जो क्यूजींस दैट ही ट्राई ऑल क्रेडिट गोज टू मी लेकिन आज का सारा क्रेडिट शेफ को जाता है क्योंकि उन्होंने सारा प्रिपेयर किया सुपर एक्साइटेड बाय द वे ह्यूज पैन एशियन फैन ह्यूज सर तो क्या फेवरेट है आपका मैं सब खाती हूं मुझे घर से बाहर निकल के आप जो भी क्यूजीन बता दो मैं आई एम ऑन फॉर एवरीथिंग तो सिंस वो शो में इतना ज्यादा बिजी रहते हैं टाइम नहीं मिल पाता है तो शिकायत रहती है बिल्कुल नहीं वो कमा रहे मैं उड़ा रही हूं बिल्कुल सुशील हिंदुस्तानी भारतीय बीवी ये जर्नी जो हमने स्टार्ट करी थी 1.5 साल पहले स्टार्ट की थी सोच ये थी कि हम बोरीवली से लेके अंधेरी तक अच्छा रेस्टोरेंट बनाए ताकि ये एरिया में ऐसा एक पैन एशियन रेस्टोरेंट नहीं था और हमने काफ़ी उसके अंदर बहुत ही वर्क हार्ड किया है सिर्फ क्यूजीन पे ही नहीं बल्कि आप जो आपके अंदर की आप एमिनिटीज़ देखेंगे या तो फ्लोरिंग या जो भी आप जो देखेंगे वहाँ पर आर्किटेक्चर इट इज़ रियली रियली वी हैव रियली वर्कड ऑन दैट एक अलग जर्नी है और फूड के बारे में क्या कहना ये तो मतलब वी गॉट फूड फ्रॉम कोरिया टू चाइना सो इट्स अ कंप्लीट जर्नी ऑफ फूड विद डेफिनेटली मीनिंग बिहाइंड इट दैट्स व्हाट वी हैव पुट इन द मेन्यू बहुत ही ज़्यादा अभी एक हमारे ना एक्सपेक्टेशन शेफ ने बहुत ऊपर कर दिए एंड आई एम श्योर कि वो सारे मीट होने वाले हैं तो आप लोग भी हमारे साथ अंदर चलिए इंजॉय करिए एंड आइए और शेफ के हाथ का बना लजीज जो पैन एशियन फूड है ट्राई दैट एंड एंजॉय योरसेल्फ एंड विद योर फैमिली बहुत अच्छा शो है और इतना अच्छा है कि आप आज गोमा के एक्सपीरियंस में मुझसे वो सवाल कर रही हैं तो बहुत ही अच्छा शो है एंड आई एम वेरी हैप्पी कि आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं और इट्स वन ऑफ द टॉप शोज एंड ऑल थैंक्स टू माय प्रोड्यूसर राजन शाही सर एंड अनुज को इतना प्यार देने के लिए थैंक यू और मैं भी वही अंदर जाके गोमा के सारे जितना लजीज खाना होगा उसको वही प्यार देने वाला हूँ मैं और आकांक्षा राइट एक्चुअली शो में वो ट्रैक इसलिए क्योंकि घर पे मार खा के गए थे सेट पे तो दिखा नहीं सकते थे तो फिर वो ट्रैक डालना पड़ा बेबी टेल देम बेबी अब मैं क्या बताऊँ मैंने काला चश्मा इसलिए पहना कि कोई देखे ना राज खुल गया ये देखिए ये होता है जब 5-6 साल बाद ना लव मैरिज में यही होता है तो आपको सुनना पड़ता है और अब मैं पहले सुशी खाता नहीं था आई नेवर हैड सुशी बिफोर बट क्योंकि नॉर्थ इंडियन मैं नॉर्थ इंडिया से हूँ तो बड़ा कम पैलेट था मेरा हिंदुस्तानी खाना पसंद था लेकिन जब से शादी हुई है आज मैं फाइनली सबके सामने बोल रहा हूँ प्लीज़ मुझे घर जाके गला मत दबाना मैं बोल दिया है कि सारा जितना भी मैं इंटरनेशनल फूड जो मैंने ट्राई किया है वो मेरी धर्म पत्नी जो मैडम यहाँ खड़ी हैं इनकी वजह से एंड अब हम जाएंगे अंदर और हम टेस्ट करेंगे थैंक यू यहाँ पे रेस्टोरेंट का देखो ओके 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 एनीथिंग रिगार्डिंग द रेस्टोरेंट सॉरी थैंक यू वेरी मच